हेलो दोस्तों, वेलकम टू आशुदेश इंजीनियर्स। तो दोस्तों आज हम आए हैं नोएडा के इस घर में सर्विस करने के लिए इस एसी की। सर्विस की एक्चुअली कंप्लेंट आई थी इस एसी की कि चल नहीं रहा है, तो हमें चेक करना है। तो ऊपर से कस्टमर हमें जीना उतार के दे रहे हैं। तो ये मैं आप लोगों को पहले ही बता दूं, कस्टमर से जब मैंने इंक्वायरी की कि प्रॉब्लम क्या आ रही है और कैसे हुई, कब से हुई, तो उन्होंने बताया कि हमने इसे धो डाला। तो दोस्तों मैं यही कहना चाहूँगा कि ये जो खिड़की अब खाली दिख रही है आपको, यहाँ से हमने एसी उतार लिया है। ज़्यादा चीज़ों में आके यूट्यूब देख देख के इंजीनियर ना बने। खुद से कोई काम ना करें जो ना आता हो, जिसका एक्सपीरियंस ना हो। फाइनली होगा क्या, कबाड़ा हो गया एसी, या इसमें बहुत ज़्यादा पैसे लगेंगे अब।